السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سامعین محترم اللہ رب العزت نے سورہ حدید پارہ نمبر 27 اور آیت نمبر 18 میں ارشاد فرمایا ان المصدقین والمصدقات بے شک جو لوگ خیرات کرتے ہیں مرد بھی اور عورتیں بھی وَأَقْرَضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا اور اللہ تعالیٰ کو نیک نیت اور خلوص دل سے قرض حسنہ دیتے ہیں یضاعف لہم ولہم اجر کریم ان کو دگنا ادا کیا جائے گا اور ان کے لیے بدلہ ہے عزت والا اسی طرح صحیح بخاری میں روایت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ فطر ایک سا کھجور یا ایک سا جو فرض قرار دی تھی جو کہ ہر غلام آزاد مرد عورت چھوٹے اور بڑے تمام مسلمانوں کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہی حکم تھا کہ نماز عید کے لیے جانے سے پہلے پہلے یہ فطرانہ ادا کر دیا جائے سامعین محترم آج جو میرا ٹاپک ہے وہ انتہائی اہم ٹاپک ہے یعنی آپ کو اندازہ تو ہو چکا ہوگا کہ فطرانہ کے موضوع پر آج میرا لیکچر ہے فطرانہ یہ اس کا اہتمام کرنے کا بہت ہی احادیث میں ذکر آیا ہے کیونکہ دیکھیں سامعین روزہ دار کتنا ہی اہتمام کرے روزہ کے دوران کچھ نہ کچھ غلطی کوتاہی ہو جاتی ہے کھانے پینے اور روزہ توڑنے والی باتوں سے بچنا تو آسان ہو جاتا ہے لیکن لغو کلام فضول مصروفیات اور نامناسب گفتگو سے آدمی مکمل طور پر نہیں بچ سکتا انسان جتنا بھی اوائڈ کرنا چاہے نہیں کر سکتا خاص طور پر آج کل کے دور میں جو نفسا نفسی کا دور ہے میڈیا کا دور ہے اس لیے ان بشری کوتاہیوں کی تلافی کے لیے شریعت نے رمضان المبارک کے آخر میں صدقہ فطر کے نام سے گویا کہ روزے کی زکات الگ سے واجب کی ہے صدقہ فطر یہ روزے کی زکات کہلاتی ہے حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صدقہ فطر کو ضروری قرار دیا جو روزے دار کے لیے لغب اور بے حیائی کی باتوں سے پاکیزگی کا ذریعہ ہے اور مسکینوں کے لیے کھانے کا انتظام ہے جو شخص اس کو عید کی نماز سے پہلے پہلے ادا کر دے گا تو وہ مقبول زکات ہوگی اور جو اس کو نماز عید الفطر کے بعد ادا کرے گا تو یہ عام صدقات میں سے ایک صدقہ ہوگا یہ روایت سنن ابن ماجہ کی ہے سامعین محترم اس روایت سے معلوم ہوا کہ صدقہ فطر واجب ہونے کے دو مقاصد ہیں نمبر ایک روزوں میں ہونے والی کوتاہیوں کی تلافی نمبر دو اس امت کے مسکینوں کے لیے عید کے دن روزی کا انتظام ہو جانا کہ وہ بھی عید کی خوشیوں میں برابر کے شریک ہو سکیں اس لیے صاحب وسعت مسلمانوں پر لازم ہے کہ وہ فطرانہ بر وقت ادا کریں تاکہ مستحق افراد پہلے سے ہی عید کی تیاری کر سکیں علماء فرماتے ہیں کہ فطرانہ کے تین فائدے بھی ہیں نمبر ایک روزے اللہ تعالیٰ کے ہاں قبول ہو جاتے ہیں نمبر دو موت کے وقت کی سختیوں سے انسان کو نجات ملتی ہے اور نمبر تین عذاب قبر سے انسان کی حفاظت ہوتی ہے سامعین جس طرح رمضان میں ہم نے روزے کے مسائل ڈسکس کیے سیم ایسے ہی
फितराना के भी बहुत से मसाइल हैं जिनको मुख्तसरन में आपके सामने अभी पेश करूंगी। सबसे पहले हम बात करते हैं फितराना के वाजिब होने की क्या शराइत हैं। मुसलमान होना, आज़ाद होना, निसाब के बराबर माल का मालिक होना, जैसे ज़कात अदा करने के लिए साहिब निसाब होना ज़रूरी है, गोया के साहिब निसाब शख्स पर फितराना वाजिब है। वो लोग कि जिनकी तरफ से फितराना अदा करना वाजिब नहीं, यानी ऐसे कौन से लोग हैं कि जिनकी तरफ से फितराना अदा करना वाजिब नहीं। अगर बीवी साहिब निसाब है तो फितराना उसी पर वाजिब है, शोहर पर नहीं। लेकिन अगर शोहर अदा कर देगा तो अदा हो जाएगा और ये उसका बीवी पर एहसान होगा। चूँकि हमारे माशरे में अक्सर बीवियाँ खुद नहीं कमाती, इसलिए आम तौर पर फितराना शोहर ही अदा करता है। लेकिन अगर किसी सूरत में शोहर अदा नहीं करता, मसलन लड़ाई झगड़ा मियाँ बीवी के दरमियान चल रहा है, तो उनके दरमियान नाराज़गी है, तो अब फितराना बीवी को खुद ही अदा करना ज़रूरी होगा। इसी तरह बेटे पर वालिदैन, दादा दादी और नाना नानी का फितराना अदा करना वाजिब नहीं। सामईन, अब हम बात करते हैं वो लोग जिन पर फितराना वाजिब नहीं, यानी वो लोग जिन पर बिल्कुल सिले से वाजिब ही नहीं है। अगर कोई शख्स साहिब निसाब नहीं है तो इस पर फितराना भी वाजिब नहीं। हाँ, अलबत्ता अगर वो खुद अपनी खुशी से अदा करना चाहे तो कर सकता है, बल्कि उसको खैरात का सवाब मिलेगा। इसी तरह अगर कोई लड़का लड़की बालिग हैं लेकिन मालदार नहीं हैं तो इनका फितराना अदा करना किसी पर वाजिब नहीं। हाँ, अगर ये भी खुद से अदा कर दें तो इनको भी सवाब होता है। किन लोगों को फितराना देना जायज़ नहीं? सामईन मोहतरम, ये पॉइंट जो समझना बहुत ज़रूरी है कि किन लोगों को फितराना हम नहीं दे सकते। तो इसके लिए बड़ी सिंपल सी बात है कि जिन लोगों को ज़कात देना जायज़ नहीं, उनको फितराना देना भी जायज़ नहीं। जैसे कोई मालदार आदमी है, कोई पागल आदमी है, इसी तरह सगे बाप, दादा दादी, नाना नानी और सगी औलाद, जैसे बेटा बेटे हो गए, पोते वगैरह हो गए, उनको हम जिस तरह ज़कात का माल नहीं दे सकते, इसी तरह हम उनको फितराना भी नहीं दे सकते। ऐसे ही बाद लोग इमाम मस्जिद को भी ऐसा तनख्वाह के तौर पर जो है फितराना देते हैं, और ये ऐसा करना जायज़ नहीं, यानी इमाम मस्जिद को भी तनख्वाह के तौर पर फितराना देना जायज़ नहीं। अब हम बात करते हैं कि फितराना के मुस्तहिक कौन लोग हैं, यानी वो कौन से लोग हैं जिनको हम फितराना दे सकते हैं। तो सामईन मोहतरम, इस बारे में भी वही उसूल है कि जिन लोगों को ज़कात देना जायज़ है उनको फितराना भी दिया जा सकता है। लेकिन इसमें जो करीबी रिश्तेदार ख़ास तौर पर, सबसे पहले उनको प्रेफरेंस दी जाएगी जो गरीब हो बेचारे, यानी कि जो आपके रिश्तेदार भी हैं और गरीब भी हैं, इनको फितराना देने से आपको दुगना अजर मिलेगा। एक तो अजर आपको सिला रहमी का मिलेगा और दूसरा आपको फितराना अदा करने का मिलेगा। ऐसे ही हमारे आसपास बहुत से बेचारे ऐसे तंगदस्त लोग हैं जिनकी माहाना इनकम बहुत कम है, कि जिनके पास सुबह का खाना है तो शाम का नहीं, शाम का है सुबह का नहीं, बच्चों के पास कपड़े नहीं, तो लेकिन वो बेचारे मांगते भी नहीं। तो ऐसे लोग भी हैं जिनको हम ज़कात भी दे सकते हैं और जिनको हम फितराना भी दे सकते हैं। ऐसे ही लोगों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, ला यसअलूना नासा इल्हाफा, कि वो लोगों से लिपट लिपट कर नहीं मांगते, लेकिन वो होते बेचारे मोहताज ही हैं, तो उनको हम दे सकते हैं। इसके अलावा सामईन, दीनी मदारिस के गरीब तुलबा, जितने भी ये दीनी मदारिस हैं उनको भी हम ये फितराना जो है वो दे सकते हैं, क्योंकि जब वो इस दी गई रकम से पढ़ेंगे तो ये हमारे लिए सदका जारिया का सवाब लिखा जाएगा। इसी तरह ईदी सेंटर है, फलाही कामों की और बहुत से इदारे हैं जो सही और मुनासिब तरीके से फलाही काम सर अंजाम दे रहे हैं, तो उनमें भी हम फितराना की रकम अदा कर सकते हैं।
अब सवाल ये पैदा होता है कि फितराना किस वक्त अदा किया जाए। फितराना ईद उल फितर के दिन सुबह सादिक तलू होने के वक्त वाजिब होता है। इसके अलावा आखिर रोज़ों में, यानी जैसे आजकल की आखिरी रोज़े चल रही हैं, आखिरी रोज़ों में भी देना ज़्यादा बेहतर है, ताकि गरीब भी ईद के लिए कुछ सामान खरीद सकें। और जो बच्चा बच्ची सुबह सादिक के वक़्त या उससे पहले पैदा हो, उसकी तरफ से भी मालदार बाप पर फितराना अदा करना वाजिब है। यानी ईद की नमाज से पहले जो बच्चा या बच्ची दुनिया में आया है, उसकी तरफ से भी फितराना अदा करना वाजिब होगा। याद रहे कि फितराना ईद की नमाज के बाद भी दिया तो जा सकता है, लेकिन ऐसा करना खिलाफ सुन्नत है और मकरूह तंजीही है। अब हम बात करेंगे कि फितराना की अदायगी की सूरतें, मतलब किन सूरतों में, किन चीज़ों में हम फितराना को अदा कर सकते हैं। तो फितराना में गंदम, जौ, आटा, किशमिश, खजूर या इन चीज़ों की कीमत भी हम दे सकते हैं, बल्कि कीमत देना ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसमें गरीब का फ़ायदा ज़्यादा है और वो अपना राशन वगैरह भी ले सकता है। सामीन, अब मैं इनका आपको अलग अलग हदीस के हवाले से, जैसे मैंने आपको आज शुरू में हदीस पढ़ी थी, उसी हदीस को सामने रखते हुए आपको मैं अलग अलग बताऊंगी कि गंदम के हिसाब से कितना बनता है और जौ के हिसाब से कितना बनता है और किशमिश के हिसाब से। अगर कोई शख्स गंदम के हिसाब से अदा करेगा तो आधा सा यानी पौने दो किलो गंदम या उसकी कीमत अदा करेगा। अगर तो कीमत अदा करनी है तो कीमत मार्केट के रेट के हिसाब से अदा करेगा। और सामीने मोहतरम, आजकल जो गंदम की कीमत जो है, यानी आधा सा के हिसाब से, यानी पौने दो किलो, वो 110 रुपये फी कस यानी पर हेड बनती है। अगर किसी ने फितराना गंदम के हिसाब से देना है तो फी कस जो है उसको 110 रुपये अदा करना पड़ेगा। और अगर खजूर देगा तो वह एक सा देगा, एक सा यानी तकरीबन 3.5 किलो, और वो भी ज़ाहरी बात है अगर कीमत देगा तो मार्केट के रेट के हिसाब से देगा, और मार्केट के रेट के हिसाब से 3.5 किलो खजूर तकरीबन आजकल 1050 रुपये की बनती है, यानी पर हेड 1050 रुपये देगा। और अगर जो के हिसाब से देना है तो एक सा यानी 3.5 किलो देगा, तो जो की जो मार्केट में जो आजकल कीमत बन रही है 3.5 किलो, वो 350 रुपये है, 350 रुपये यानी पर हेड जो है वो 350 रुपये अदा करेगा। और अगर किशमिश के हिसाब से देना चाहे तो वो भी एक सा यानी 3.5 किलो के हिसाब से देगा या उसकी कीमत देगा। और सामीन मोहतरम, मार्केट में जो किशमिश का जो है रेट है वो आजकल 3.5 किलो 1225 रुपये यानी 1225 रुपये बन रहे हैं। दोबारा सुन लें, यानी अगर किसी ने गंदम के हिसाब से देना है पर हेड तो 110 रुपये देगा, खजूर के हिसाब से देना है तो पर हेड 1050 रुपये देगा, और अगर जौ के हिसाब से देना है पर हेड तो 350 रुपये देगा, और अगर किशमिश के हिसाब से देना है तो पर हेड 1225 रुपये के हिसाब से देगा। सामईन, यहाँ मैं मालदार हजरात जो साहिब हैसियत हैं, जिनको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने माल दिया हुआ है, इनको मैं थोड़ा सा ये मशवरा देना चाहूँगी कि आजकल निस्सा यानी 1.25 किलो गंदम के तबार से जो तकरीबन 110 रुपये बनती है, ये एक फितराना की बहुत कम मिकदार है जो मालदार हजरात के लिए तो कोई हैसियत नहीं रखती। लिहाजा सरमायादार हजरात को चाहिए कि वो ज़्यादा सवाब हासिल करने के लिए गंदम या उसकी कीमत की बजाय खजूर या किशमिश का हिसाब लगाया करें। इसमें आप लोगों को सवाब भी ज़्यादा मिलेगा और फुकरा का भी फ़ायदा हो जाएगा। जैसा कि हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में आता है कि वो जब बसरा तशरीफ़ ले गए तो उन्होंने वहाँ पे ये महसूस किया कि वहाँ गंदम का भाव इंतहाई सस्ता है, तो
تو آپ نے ارشاد فرمایا اللہ تعالیٰ نے تمہارے اوپر وسعت فرمائی ہے، اس لیے اگر تم ہر چیز کا فطرانہ ایک سا یعنی 3.5 کلو کے حساب سے لگاؤ تو یہ زیادہ بہتر ہوگا۔ تو سامعین، معلوم ہوا کہ صاحب حیثیت وسعت رکھنے والوں کو زیادہ رقم والی چیز یعنی کھجور کشمش وغیرہ کے حساب سے فطرانہ نکالنا چاہیے۔ تو میں امید کرتی ہوں کہ فطرانہ کے جتنے بھی مسائل ڈسکس کیے گئے ہیں آپ کو سمجھ لگ گئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ اپنی بارگاہ میں ہمارے روزے قبول فرمائے، روزوں کے دوران ہونے والی جتنی بھی ہماری غلطیاں ہیں، کوتاہیاں ہیں، وہ سب ہماری معاف فرمائے، اور جو فطرانہ ہم دیں اللہ اس کو بھی اپنی راہ میں قبول فرمائے۔ تو سامعین، اس کو بہتر ہے کہ آپ آج کل فطرانہ اپنی حیثیت کے مطابق ادا کر دیں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔